लोग पशु पक्षियों की आवाज़ सीखेंगे। कौन सा पशु कैसे बोलता है, कौन से पक्षी कैसे बोलता है, ठीक है? मैं तो सो रही थी, मैं तो सो रही थी, मुझे मुर्गा ने जगाया, बोला कुकड़ू कू, कुकड़ू कू। मैं तो सो रही थी, मुझे चिड़िया ने जगाया, बोली ची ची ची, बोली ची ची ची। मैं तो सो रही थी, मैं तो सो रही थी, मुझे कबूतर ने जगाया, बोला कैसे बोलता है कबूतर? गुटरू गुटरू, है ना? मैं तो सो रही थी, मैं तो सो रही थी, मुझे कोयल ने जगाया, बोली कू कू कू। मैं तो सो रही थी, मुझे बिल्ली ने जगाया, मुझे बिल्ली ने जगाया। बिल्ली कहीं उड़ती है? बिल्ली तो ऐसे, हाँ, उसके कान ऐसे खड़े होते हैं ना। मैं तो सो रही थी, मुझे बिल्ली ने जगाया, बोली म्याऊ म्याऊ म्याऊ, बोली म्याऊ म्याऊ म्याऊ। मैं तो सो रही थी, मुझे कुत्ते ने उठाया, बोला बोला भौं भौं। मैं तो सो रही थी, मैं तो सो रही थी, मुझे मम्मी ने जगाया, मुझे मम्मी ने उठाया। मम्मी क्या कहती हैं जब उठती हो, उठाती हैं तो? उठो बेटा, जल्दी से उठ जाओ, नहीं तो स्कूल को देर हो जाएगी, ऐसे तो जगाती मम्मी, है ना?